मूवी में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट कैसे रिकॉर्ड होते हैं, ये जानकर आप हैरान हो जाएंगे। नंबर 1, मूवी में जो आप पटाखे का आवाज सुनते हो वो कुछ इस तरह से बैलून के ऊपर कार को चलाकर रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 2, मूवी में जो आप बारिश का आवाज सुनते हो वो कुछ इस तरह से प्लास्टिक की आवाज को रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 3 के देखने से पहले आप इंडिया से तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर अदर कंट्रीज तो कमेंट करें। नंबर 3, मूवी में जो आप बिल्ली को खरोचने की आवाज सुनते हो वो कटेदार ब्रश को आवाज को कुछ इस तरह से रिकॉर्ड किए जाते हैं।